एक चिड़िया ने मधुमक्खी से पूछा कि तुम इतनी मेहनत से शहद बनाती हो और इंसान तुम्हारे शहद को चुरा लेता है। इस पर मधुमक्खी ने कहा कि इंसान चाहे मेरा शहद चुरा ले, लेकिन मेरे शहद बनाने की कला को वो कभी नहीं चुरा सकता। वो हमेशा मेरे पास रहती है और इससे मैं दोबारा शहद बना देती हूं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर इंसान के पास वो टैलेंट है तो दुनिया चाहे उसको कितना भी कॉपी कर ले, वो अपने टैलेंट के बेस पर आगे बढ़ सकता है। बस जरूरत है तो अपने टैलेंट को दोबारा से शुरू करने की। यकीन मानिए, आप जिंदगी में अपने टैलेंट के बेस पर कभी हार नहीं पाओगे। अगर आप हर रोज कुछ नया सीखना चाहते हो तो हमारे अकाउंट को फॉलो